हेलो गाइस, मैं हूं प्रिंस और आप देख रहे हो टेक सिलर। मेरे पास है Realme XN Max और इसमें एक अपडेट आया था जो कि 5 से 6 दिन हो रहा है। और अगर आप में भी अपडेट आया है तो कर लीजिए, मतलब करना है या नहीं है बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। और अभी तक नहीं आया है तो कमेंट करके बताइए कि मेरे फ़ोन में अपडेट आया है कि नहीं। तब देख सकते हैं Realme XN Max है और इसमें C.12 अब जो अपडेट है वो रन कर रहा है और इसका आज हम रिव्यू करने वाले हैं यहाँ पर। सो प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल ऑल्सो। तो हम यहाँ पे जाएंगे ऑफिशियल अपडेट में, देखेंगे क्या अपडेट यहाँ पर। जी हाँ, C.12 का अपडेट आया था। अबाउट दिस वर्जन में जाएंगे और यहाँ पर पहले आपको अपडेट यहाँ पर बताते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिलता है। मई एंड जून का जो कि आप देख सकते हैं सिक्योरिटी पैच आया है जो कि Realme के सभी फ़ोन में आया है। और सिस्टम अपडेट यानी कि परफॉर्मेंस भी इसका इम्प्रूव किया गया है। हम इसके PUBG टेस्ट करने वाले हैं और यहाँ पर CPU थ्रोटलिंग टेस्ट भी करेंगे। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें कि मैं अच्छा कंटेंट लेके आता हूँ, ठीक है। और जो इसका दूसरा है उस पर लिखा गया है ऑप्टिमाइज द कंटेंट ऑफ चाइल्ड स्पेस, मतलब किड स्पेस जो है वो थोड़ा सा ऑप्टिमाइज किया गया है और नए नए चीज़ देखने के लिए मिलते हैं। वहीं बात करें इसके तीसरे जो कि चेंज लॉक है, सेटअप ऑप्टिमाइज द ऑटोमेटिक सेटिंग फंक्शन ऑफ डेट एंड टाइम, मतलब जो उसका ऑटोमेटिक सेटिंग फंक्शन उसका ऑप्टिमाइज किया गया है कुछ थोड़ा प्रॉब्लम, तो आप देख सकते हैं। और इसमें एक और अपडेट में चेंज लॉक आया है मल्टीमीडिया में, जो कि डॉल्बी साउंड यानी कि जिसका डॉल्बी साउंड है वो थोड़ा सा ऑप्टिमाइज करके अच्छा बनाया गया है। और मेरे को लगता है कि इस अपडेट में एक ही प्रॉब्लम आया है, मैं वो बताऊंगा। तो चलिए पहले बात करें यहाँ पर इसकी 120 हर्ट्ज डिस्प्ले की, जो कि मतलब सही से चल रहा है कि नहीं। तो Realme में 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, सही से चल रहा है। जैसे कि Realme कोई प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिलता नहीं है। लेकिन मैं आपको जहाँ तक बता दूँ, जो मैं यहाँ पर जो यूज़ करता हूँ डिस्प्ले रिफ्रेश रेट वो यूज़ करता हूँ ऑटो पे, ठीक है। तो ऑटो पे मेरे को कोई प्रॉब्लम अभी देखने के लिए मिला नहीं है। अगर आपको प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है तो आप प्लीज़ यहाँ पर बता दीजिए, ठीक है। अब अगर आप चलाते हैं यहाँ पर हाई पे भी तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो इस अपडेट में डिस्प्ले रिफ्रेश रेट में कोई दिक्कत नहीं आया है। वही बात करें इसकी जो कि दूसरी मैं बस मेन आपको रिव्यू देने वाला हूँ, छोटा मोटा रिव्यू तो देना नहीं है क्योंकि अपडेट का यहाँ पर बात हो रहा है। तो वही बात करें इसकी जो कि यहाँ पर जो मेन थिंग आता है कैमरा को लेकर, कैमरा में कुछ चेंजेस देखने के लिए मिलता है कि नहीं। तो कैमरा में कुछ चेंजेस नहीं है और कैमरा क्वालिटी भी ऐसा ही है, मतलब जैसे सेम मिलता है, कुछ यहाँ पर दिक्कत नहीं है कैमरा, तो कैमरा में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, अब वही बात करें इसकी परफॉर्मेंस को लेकर, जो कि आपको डेंसिटी 1200 देखने को मिलता है। तो उसका यहाँ पर हम टेस्ट नहीं कर रहे हैं, मतलब जो कि AnTuTu टेस्ट हो गया, Geekbench हो गया, ये हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे और उसमें आपको, और PUBG टेस्ट भी उसमें, BGMI टेस्ट उसी में आपको लेकर आएंगे। अभी तक कोई दिक्कत नहीं। वही बात करें इसके ऐप ओपनिंग स्पीड की, जो कि तो काफ़ी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। इससे आप कुछ भी खोल लीजिए, कोई यहाँ पर मतलब आपको प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलता है। हाँ, लेकिन एक दो बार मैं यहाँ पर एक प्रॉब्लम, मतलब पहले आपको रिव्यू दे रहा हूँ मतलब तो प्रॉब्लम ही बताऊँगा। जो कि अपडेट में एक बार ऐप कोई ऐप क्रैश हुआ था, मेरे को ऐसा लगा था, लेकिन 90% नहीं हुआ था, 10% में लगा क्रैश हो रहा है कोई ऐप, कोई ऐप, लेकिन नहीं लगा, ठीक है। वही बात करिए इसकी जो कि एक नया अभी आपको बग बता रहे हैं बस, जो कि एक बग मेरे को देखने के लिए मिलता है यहाँ पर साउंड प्रॉब्लम। मेरे को, मैं यूट्यूब से कुछ बजा रहा था तो मेरे को यहाँ जो अपडेट आया है डॉल्बी का, वो साउंड इशू मेरे को यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, ठीक है। मैं आपको एक सॉन्ग सुना के दिखा रहा हूँ। तो आप म्यूजिक सुन रहे हैं और थोड़ा सा जो साउंड कम हो चुका है Realme XN Max का। अगर आप में भी साउंड कम हुआ तो आप प्लीज़ यहाँ पर बता सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मैं देखा था, क्योंकि मैं जब आउटडोर में मैं सुनता था तो उसमें थोड़ा सा साउंड ज़्यादा था, लेकिन अपडेट के बाद थोड़ा सा साउंड कम कर दिया गया है। वही बात करें इसकी जो कि मेन आता है बैटरी, तो यहाँ पर बैटरी क्या इसका सही चल रहा है कि नहीं। तब देख सकते हैं 84% है और 1 आवर 20 मिनट चल चुका, मतलब बैटरी काफ़ी सही चल रहा है। और बैटरी 1 घंटा इम्प्रूव हो चुका है पहले से, क्योंकि पहले देता था 5.5 आवर का ऑन टाइम SOT, अब 6 घंटा के आसपास दे रहा है। तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा है, मतलब बैटरी बैकअप यहाँ पर इम्प्रूव कर दिया गया, ठीक है। तो आज का इसका अपडेट में यही रिव्यू था, बग था, जितना मैं बता दिया आपको, शॉर्ट रिव्यू, उतना हैवी में नहीं जाना है क्योंकि उतना हैवी अपडेट था नहीं। 2.5 GB का था पर मेरे को उतना हैवी अपडेट लगा नहीं, बस MB में हैवी था, GB में लेकिन ऐसे नहीं लगा। वही बात करूँ इसकी एक नई फीचर्स को, अगर आप यहाँ पर नोटिफिकेशन में जाते हैं और स्टेटस बार में, तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं बैटरी स्टाइल में आपको एक लूप भी दे दिया गया है, जैसे GT सीरीज में था, अब XN Max में भी दे दिया गया है।
तो इसमें आपको एक नया मैं देख सकते हैं यहाँ पर टैप करूँगा तो बैटरी लूप यहाँ पे हो चुका है। आप ऊपर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर जूम करके दिखा दूँ, देख सकते हैं बैटरी लूप आइकॉन में है। तो और कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। इसका वॉल्यूम टेस्ट लाने वाले हैं, इसके लिए बी रेडी रहिए। तब तक के लिए बाय बाय।